राम राम सारे मैंने मेरा आज का नहीं ब्लॉग। आज दोपहर को ब्लॉग शूट कर रहा हूँ क्योंकि सुबह तो आज लेट उठा इसलिए। और आज हम ट्रैक्टर को लेके जाएंगे हम अपनी गैस की टंकी बनाने के लिए। अपने गांव के अंदर आती है वो गाड़ी, वहाँ से भरा के लेके आएंगे। और सारे भाई अपने चैनल को सब्सक्राइब क्या करो, चलो चलते हैं। ये देखो टंकी बनाने आए हैं आज अपने ट्रैक्टर लेके। देखो अपनी डूंगरी के अंदर आती है गाड़ी, तो यहीं से भरेंगे। ये देखो मैं तो यहाँ आ गया। और सारे भाई अपने चैनल को सब्सक्राइब करो ज़रूर से। आप सब्सक्राइब नहीं करते वीडियो देख ले तो, लेकिन इसलिए सब्सक्राइब क्या करो। और ये देखो यहाँ लोकेशन देखो, अब गाड़ी पता नहीं कब तक आएगी। हम कर रहे हैं यहाँ इंतज़ार गाड़ी का। कौन बड़े को